सिर्फ 10 मिनट में बने सुपर टेस्टी आलू सैंडविच, नो अनियन, नो गार्लिक, जैन स्पेशल। उबले हुए आलू, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, चाट मसाला, धनिया और बटर। उबले आलू को अच्छे से मीश कर लो। अब इसमें डालें नमक, लाल मिर्च, हल्दी, चाट मसाला और फ्रेश धनिया। सब अच्छे से मिक्स कर लो। ब्रेड स्लाइसेस पर हल्का सा बटर लगाओ। आलू मिक्सचर को ब्रेड पर इवनली स्प्रेड करो। दूसरी ब्रेड स्लाइस से कवर कर दो। गरम गरम तवा पर बटर के साथ सैंडविच को गोल्डन और क्रिस्पी होने तक सेको। रेडी है क्रिस्पी आलू सैंडविच, चाय के साथ परफेक्ट ब्रेकफास्ट। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और जैन रसोई को सब्सक्राइब कर